السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الأولياء والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى الى مقام اخر ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم معزز ناظرین سامعین محترم آپ بخوبی جانتے ہیں کہ بزم طلباء قدیم و محبان جامع نظامیہ جدہ کے زیر اہتمام ماہ ربیع الثانی کے آغاز کے ساتھ ہی ایک سلسلے وار پروگرام حضور محبوب سبحانی قطب ربانی پیر لاسانی قدیل نورانی شیخ ابو محمد محی الدین عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ کے مختلف گوشوں پر مختلف علماء کرام کے خطابات سلسلے وار آپ سنتے ہوئے آئے ہیں اور آگے بھی آپ سنتے ہوئے آئیں گے. آج جس موضوع پر میں گفتگو کر رہا ہوں جو عنوان مجھے دیا گیا ہے وہ حضور سیدنا شیخ عبد القادر گیلانی اور سپاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ کا ایک اہم ترین پہلو جو تقویٰ و طہارت پر مشتمل اور آپ کے تعلیمات اور ارشادات پر مشتمل ہے. آپ بخوبی جانتے ہیں ناظرین سامعین محترم اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ فرماتا ہے کہ میرے دوستوں کو نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے نہ ہی وہ غمگین ہوتے ہیں. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے تقوی اختیار کیا. الذین آمنوا وکانوا یتقون پہلی آیت میں اللہ نے فرمایا کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ اللہ نے فرمایا میرے دوستوں کو میرے ولیوں کو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم نہ انہیں کسی چیز کا خوف ہوتا ہے نہ ہی وہ غمگین ہوتے ہیں. آگے اللہ نے فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے جو ہے ایمان لایا اور تقویٰ کو اختیار کیا, تقویٰ کو اپنا مقصد حیات بنائے رکھا. تو اللہ کا ولی وہی ہوتا ہے جو ایمان کے بعد صاحب تقویٰ ہوتا ہے. ولیوں کی کیا شان ہے جو صاحب تقویٰ ہو, شریعت کا پابند ہو, پرہیزگار ہو, متقی ہو. اللہ رب العالمین نے ولی کی جو شان کو بیان فرمایا ہے فرمایا وہ لوگ وہی ہیں کہ جو ایمان کے بعد تقویٰ کو اپنا مقصد حیات بنائے رکھا. تو ولایت کی جو شرط ہوتی ہے وہ تقویٰ و طہارت ہوتی ہے. عموماً ہم لوگ ذہن میں سوچتے ہیں کہ بھائی اللہ کا ولی ہے تو کرامت ہوگی. اللہ کے ولیوں سے یقیناً کرامتوں کا صدور ہوتا ہے, کرامتیں ان کی ذات سے صادر ہوتی ہے, ولی کی شان سے کرامتیں صادر ہوتی ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ولایت کے لیے کرامت شرط نہیں ہوتی بلکہ ولایت کے لیے تقویٰ و طہارت شرط ہوتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب بندوں سے کرامتوں کا ظہور فرماتا ہے, ولیوں سے کرامت صادر ہوتی ہے, لیکن ولایت کے لیے کوئی کرامت شرط نہیں ہے بلکہ اللہ نے فرمایا ولایت کے لیے قرآن نے فرمایا تقویٰ و طہارت شرط ہے. تو جتنے اولیاء و صالحین آپ دیکھیں گے ان کی زندگیوں کو, ہر ولی صاحب تقویٰ گزرا ہے, پرہیزگار گزرا ہے, متقی گزرا ہے. تو گویا حضور غوث پاک سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و شان کیا ہے آپ بخوبی جانتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ولیوں میں ایک نمایاں مقام, ایک بلند مقام اللہ نے شیخ عبد القادر جیلانی کو عطا فرمایا. کافی آپ کے اعزازات ہیں, کافی آپ کے شرف ہیں جو اللہ نے کسی اور کو عطا نہ فرمایا بلکہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا. بعض آپ کی سیرت میں یہاں تک لکھا گیا ہے کہ جتنے معجزات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ سے صادر ہوئے ہیں, ظہور پذیر آئے, عمل میں آئے ہیں, تو اتنے کرامات اللہ رب العالمین نے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی سے ظاہر فرمایا. یعنی نبوت میں, معجزات کے معاملات میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ سے بے شمار معجزات, بے شمار معجزات حضور کی ذات مبارکہ سے ظاہر ہوئے. اور اسی طرح ولیوں میں سب سے زیادہ کرامات
हुजूर सैयदना शेख अब्दुल खादिर जिलानी के। तो मौजूद नाज़रीन सामईन मोहतरम, ये सबसे बड़ी शान और सिफ़ात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये कि गुज़िश्ता साल के मुझे जिस उनवान दिया गया था वो हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इल्मी मकाम व मरतबा, कि ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इल्मी क्या शान है, आपका इल्मी क्या मकाम व मरतबा, उस पर मैंने तफसील से गुफ्तगू की। तकरीबन 2-2.5 घंटे मैंने उस पर मौजू पर गुफ्तगू किया था। आज क्योंकि तालीमात का पहलू है हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, तो लिहाजा उस तालीमात की पहलू को आपके सामने रखने से कबल हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुछ मकाम व मरतबा आपके सामने रखता चलो। आइए, ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान अज़मत यह है कि आप मादर ज़ात माँ के बतन से वली बन के पैदा हुए। विलायत में एक दर्जा यह होता है कि कसब के बाद, मेहनत के बाद, मुजाहिदों के बाद, रियाजतों के बाद अल्लाह तबारक व ताला विलायत का दर्जा अता फरमाता है। लेकिन हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजमत व शान ये है कि आप माँ के बतन से ही वली बनकर तवल्लुद हुए, वली बनकर पैदा हुए। मुजाहिदे, रियाजतें, मैं आपकी कसब मेहनत ये बाद में हुई, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको इस शान से दुनिया में भेजा। पैदा हुए तो वली बन के पैदा हुए, माँ के बतन से तवल्लुद हुए तो वली बन के पैदा हुए। तो गोया एक मकामी विलायत कसब के बाद अल्लाह तबारक व ताला किसी को अता फरमाता है, और किसी को अल्लाह तबारक व ताला मापेट वली बनाकर पैदा करता है। तो जिसको मापेट अल्लाह वली बनाकर पैदा फरमाए वो उन्हीं में से हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला का शुमार होता है। आइए नाज़रीन सामईन मोहतरम, आप तवल्लुद हुए तो करामत का ज़ुहूर हुआ, माँ के बतन से तवल्लुद हुए। 29 शाबानुल मुअज़्ज़म को 470 हिजरी को आपकी विलादत मसादत हुई। इधर तवल्लुद हुए, उधर जो है चांद का मसला बना, तो हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने दूध नहीं पिया। तो उस वक्त आपने अहले दुनिया को बताया, सरजमीन गीलान वालों को बताया कि आपकी अजमत व शान यह कि आपने रोजा रखा, तो लोगों ने आपके इस अमल को देखकर रोजा रख लिया। तो बताना मकसूद यह कि पैदा हुए तो करामत का ज़ुहूर हुआ। ये अजमत व शान हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, क्योंकि अबर आलूदगी की वजह से चांद का मसला बना था, लेकिन 29 शाबान को जब आपकी विलादत बसादत हुई कि बात बड़ी मशहूर हुई कि गीलान में सादात घराने में एक ऐसा बच्चा तवल्लुद हुआ है, एक ऐसा लड़का तवल्लुद हुआ है जो दूध नहीं पीता, तो लोगों ने समझा यकीनन आज यकुम रमजानुल मुबारक है, तो लोगों ने आपके इस अमल को देखकर, जो वक्त सहर आपने दूध नहीं पिया तो लोगों ने आपके इस अमल को देखा तो रोजा रख लिया। तो गोया तवल्लुद हुए, करामत पर आपकी जात से जाहिर हुई। उसी तरह जहां पर ग़ौसे पाक तवल्लुद हुए, अपनी करामत को जाहिर फरमाया, उसी तरह ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने लोगों को मसला भी बता दिया, लोगों को मसला भी बता दिया। तो मौजूद नाज़रीन सामईन मोहतरम, ये अजमत व शान हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने किया। आइए, तवल्लुद हुए तो आपकी सीरत में यह बात लिखी हुई है कि उस वक्त में सरजमीन गिलान में आपके साथ उसी रात में तकरीबन 1100 बच्चों की विलादत बसादत हुई, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, क्योंकि उनकी विलादत ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की निस्बत से उनका ताल्लुक रहा, यानी जिस शब में 29 शाबान को हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने सरजमीन गिलान में आपने आँख खोली, उसी गिलान के अंदर लोगों के घरों में, औरों के घरों में 1100 बच्चे तवल्लुद हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने, क्योंकि इनकी निस्बत, उन बच्चों की निस्बत हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की विलादत से हो गई थी, अल्लाह तबारक व तआला ने उन 1100 बच्चों को आगे चलकर विलायत के दर्जों पर फायज फरमाया, यानी वो 1100 बच्चे आगे चलकर अपने वक्त के वली बने। ये क्यों? ये हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की विलादत से इनकी निस्बत हो गई थी। तो जिसकी निस्बत हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की विलादत से हो जाए, अल्लाह उनको दर्जे विलायतों पर फायज फरमाए। तो ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी निगाहों से कितनों को दर्जे विलायत पर फायज किया होगा, उसका अंदाजा कौन लगा सकता है। तो मुगया मौजूद नाज़रीन सामईन मोहतरम, हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की बहुत अजमतें, बहुत शान है। आपने जो ऐलान फरमाया, कदम ही हाजी ही अला रकबतिन कुल्ले वली अल्लाह, कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर, यह एजाज सिर्फ और सिर्फ शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाया। इससे पहले ये मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी और को अता नहीं फरमाया। यह अजमत व शान, ये जो आपने फरमाया कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर, यह एजाज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुज़ूर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को अता फरमाया। तो इतनी अजमत व शान हुज़ूर ग़ौसे पाक, हुज़ूर पीराने पीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। तो ये अजमत व शान, क्योंकि आपसे मोहब्बत भी, ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत भी, ये जो ना रायगा जाने वाली नहीं है दुनिया व आखिरत में भी, ये ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की अजमत और मोहब्बत भी हमारे लिए काम आने वाली है। तो गोया नाज़रीन सामईन मोहतरम, हमने जो है हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला का एक जो पहलू है मोहब्बत का, अजमत का, और आपके शानों का, और आपकी करामतों का, हम तो इसके मानने वाले हैं, हम इसके जो है ना कायल हैं, आपकी अजमत व शान को बयान करने वाले, आपसे बेपनाह मोहब्बत रखने वाले हैं,
और आइए कि हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला से मोहब्बत अज़मत आपकी शान आपकी अकीदत और मोहब्बत अपने दिलों में रखते हैं और हर साल आपकी ग्यारहवीं जो है बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ आप और हम मनाते हैं। गोया एक पहलू जो है हुज़ूर ग़ौसे पाक की मोहब्बत अज़मत और शान का, इससे हमारा ताल्लुक मजबूत है। और एक जो पहलू हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है, वो पहलू है आपकी तालीमात का, आपकी इरशादात का। तो गोया कोई शख्स हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कामिल मोहब्बत का उस वक्त दावा कर सकता है कि वो अजमत गौसे आजम के साथ साथ तालीमात और इशादात गौसे आजम पर भी अमल करना शुरू कर दे। आइए कि मैं आज आपको बताता चलूं कि हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो तालीमात हैं, जो आपके इरशादात हैं, अगर आप गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की किताबों को पढ़ेंगे, आपकी तमाम तर किताबों में साथ साथ एक किताब, दो किताबों में आपके सामने रख रहा हूं, एक है अल्फतुर रब्बानी आपकी किताब है, दूसरा फुतूहुल गैब। ये वो दो किताबें हैं जो हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तालीमात इरशादात पर मुश्तमिल है। हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इतना बुलंद व बाला मकाम है कि आपके फर्जंद फरमाते हैं कि हमारे बाबा जान हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हुज़ूर ग़ौसे आज़म पीराने पीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हफ्ते में तीन दिन वास फरमाते, जुमा का दिन वास फरमाते, इतवार का दिन वास फरमाते और मंगल का दिन वास फरमाते। यानी ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इतनी बड़ी अज़मत और शान है कि आप वक्त के बहुत बड़े आलिम दीन भी हैं, मुहद्दिस भी हैं, पीर भी हैं, सूफी भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, कि शर्क से लेके गर्ब तक, शुमाल से लेके जुनूब तक, कुल पूरी दुनिया के अंदर कोई ऐसे मुहद्दिस उलमा नहीं गुजरे हैं जिन्होंने हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मकाम मर्तबे का एतराफ़ ना किया। ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इल्मी मकाम मर्तबा ये है, आपकी अजमत और ईशान ये है कि चार साल की उम्र में आपके वालिद गिरामी ने आपको मकतब में जब दाखिल फरमाया, बिस्मिल्लाह खानी के लिए उस्ताद के पास बिठाया, तो उस्ताद साहब ने जब आपकी बिस्मिल्लाह खानी का आगाज फरमाया, उस वक्त में ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 18 पारे अलिफ लाम मीम से लेकर कद अफलहल मुमिनून तक 18 पारों को आपने ज़बानी सुना दिया। उस्ताद मोहतरम बड़े ताजुब में पड़ गए कि तुमको लाया गया था मकतब में बिस्मिल्लाह खानी के लिए, मगर ये क्या मामला है कि तुम जो है 18 पारों को ज़बानी सुना दिए। तो उस वक्त हुज़ूर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी ग़ौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं जब अपनी माँ के बतने मुबारक में था तो उस वक्त मैंने 18 पारों को ज़बानी याद कर लिया था, क्योंकि मेरी वालदा माजिदा जो है 18 पारों की हाफिजा थी। तो आप 18 पारे अपनी वालदा माजिदा के बतन में थे कि आपकी वालदा तिलावत करती थी, तो आपने 18 पारों को याद कर लिया। फरमाया मेरी तालीम का आगाज अब 19 पारे से शुरू हो जाए। तो मौजूदा नाज़रीन सामईन मोहतरम, कम सिनी की उम्र में हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिद हाफिज़े कुरान, और कम सीनी की उम्र में भी आलिम बामल, यानी आप मुहद्दिस भी हैं, फकीह भी हैं, और आप जो है बहुत बड़े इमाम है, शरीयत भी हैं, तरीकत भी हैं। इतना बुलंद मकाम है कि चौथी सदी जो 470 हिजरी में आपकी विलादत बसादत से लेके आज 14 सदियां गुजर गई है, हर दौर में, हर जो है जमाने में कोई ऐसे मुहद्दिस नहीं गुजरे, कोई ऐसे आलिम नहीं गुजरे, कोई ऐसे बड़ा फकीह नहीं गुजरा कि जिन्होंने ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजमत और शान का एतराफ़ ना किया, बल्कि अपनी अपनी किताबों के अंदर हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम के साथ बड़ी जो है ना अलखाबात के साथ ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो है ना शान का उन्होंने जिक्र फरमाया। इसी तरह बड़े बड़े अजीला मुहद्दिसीन को अगर आपको उठा के देखेंगे कि उन्होंने भी हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत पर, फजाइल पर, आपके जो हालात पर, आपकी करामत पर बड़े बड़े उलमा ने अपनी अपनी किताबें आपकी शान में लिखी है। हजरत इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि तआला ने भी किताब को लिखा, मुल्ला अली खारी रहमतुल्लाहि तआला ने भी किताबों को लिखा, हुज़ूर शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि तआला ने लिखा। हर जमाने के, हर दौर के, हर बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन ने आपकी फजाइल और सीरत और जो है ना आपके करामात और आपके हालात पर उन्होंने किताबों को मुस्तकिल तौर पर लिखा। आइए मौजस नाजरीन सामईन मोहतरम, ये मकाम, ये मरतबा हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इल्मी शान आपका ये है कि आपका ज़ुहद व तक़्वे को भी देख ले आप कि ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 25 साल तक जंगलों बियां बारों के अंदर आप सूखे पत्ते खाकर, जंगली पत्ते खाकर, पानी को पीकर आप जो है मुजाहिदात और आप रियाजतों में रह गए 25 साल का जिंदगी का अरसा। आइए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जो मकाम ज़ाहिर में वो बातिन में जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को अता फरमाया, अहले दुनिया देखती रह गई उस मकाम मर्तबे को। आइए नाज़रीन सामईन मोहतरम, मैं आपके मकाम मर्तबे को बताता चलूँ। साहिब कलाइदुल जवाहिर, आप जो है ना हुज़ूर ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 12 पुश्तों की सीरत और हयात का उन्होंने मुतालिया करके बात को लिखा, साहिब कलाइदुल जवाहिर, कि ग़ौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 10 के 10 बेटे आलिम दीन भी हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस भी हैं,
इल्म जाहिर में, इल्म बातिन में दर्जा कमाल रखने वाले हैं। तो साहिब कलाइदुल जवार ये भी लिखते हैं कि गौसे पाक रजी अल्लाह तआला के बेटे हो, बेटियां हो, पोते पोतियां हो, तकरीबन जो है ना आप फरमाते हैं कि आपकी औलाद की औलाद, पोते पोतियां, हत्ता के जो है मर्दों के साथ साथ खवातीन भी उस वक्त की बहुत बड़ी मुहद्दिसा हुआ करती थी, बहुत बड़ी मुहद्दिसा हुआ करती थी। जहां पर बेटे और बेटी, बेटे बेटियां पोते, जहां पर मर्दों के अंदर जो बड़े बड़े अजिल्ला उलमा मुहद्दिसीन आपकी औलाद में गुजरे हैं, उसी तरह पोतियों के अंदर भी, आपके बेटों की बेटियों के अंदर भी, यानी वो जो मकाम था इल्मी तौर पर कि वो भी वक्त की बहुत बड़ी मुहद्दिसा गुजरा करती थी। तो तब पता ये चला कि जो है ना साहिब कलाइदुल जवाहिर ने आपकी 12 पुश्तों की सीरत और हयात का जब जायजा लिया और अपनी किताब में लिखा कि आपकी औलाद, औलाद की औलाद, बेटों बेटियों के अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो इल्मी मकाम अता फरमाया कि वक्त के जो बड़े मुहद्दिस बने और मुहद्दिसा भी बने वो लोग, ये पता ना चला कि विलायत के दर्जों पर भी वो फायज रहे। तो इतना मकाम जो है इल्मी एतबार से हो और जोहद तकवे के एतबार से हो, हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी का ये बुलंद वाला मकाम है। आइए नाजरीन सामईन मोहतरम, में चंद बातें आप गोशे गुजार करता चलूं कि आपका जो यानी तरबियती जो पहलू है, यानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की जो तालीमात का जो पहलू है, वो पहलू भी मैं आपके सामने रखता चलूं। तालीमात का जो पहलू है हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला का, वो जो तालीमात आपके हैं वो तालीमात क्या है? हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की अल-फतह रब्बानी में आपकी ये तालीमात है, वो तालीमात भी दो तीन मैं आपके सामने रखता चलूँ। कि पहले उन तालीमात से पहले रखने से कबल आपका एक वाकया मैं आपको बताता चलूँ कि जब हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला सरजमीन गिलान से बगदाद के लिए तशरीफ लाए, कब? हुसूल इल्म के लिए। तो जब आप मदरसतुल निज़ामिया में जब तशरीफ लाए और हुसूल इल्म में आप लगे हुए थे, आपके एक दोस्त थे जिनका नाम था अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन हिबतुल्ला, ये जो आपके क्लासों थे, दोस्त थे आपके, वो ये कहते हैं कि जब तालिब इल्म का ज़माना था और हम जो तलबा, जो दोस्त क्लास में पढ़ने वाले, उस ज़माने में बगदाद के अंदर एक अल्लाह के वली का बहुत मशहूर तस्करा था, अल्लाह के वली, और उनकी करामत यह थी कि जब मजलिस होती थी तो वो मजलिस जब होती थी तो किसी को वो आते हुए नजर नहीं आते थे। जब मजलिस लग जाती, लोग बैठ जाते, अचानक से उस मजलिस पे आते और अपनी जगह बैठ जाते और जो है कुछ देर बाद मजलिस से निकल के गायब हो जाते थे, इनकी करामत थी। तो अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन हिबतुल्ला कहते हैं कि एक मरतबा जब उनका हमने तस्किरा सुना तो मैं और अबू सईद अब्दुल्ला कहते हैं कि मेरे दूसरा एक दोस्त था इब्ने सका और तीसरे शेख अब्दुल कादिर जिलानी, हम तीनों हमने इरादा किया कि भाई इतने बड़े मशहूर बुजुर्ग हैं बगदाद के अंदर और इतनी साहिब करामत है, क्यों ना उनसे जाके मुलाकात करेंगे। तीनों ने जब प्लान किया, उनसे मुलाकात करने का जब इरादा कर लिया, तो उस वक्त तीनों निकल के जो है रास्ते से गुजर रहे थे और तीनों एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे थे। अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्ला कहते हैं कि हमारा जो दूसरा जो दोस्त था इब्ने सका, हम दौरान जब मुलाकात के लिए रास्ते में गुजर रहे थे तो इब्ने सका ने कहा कि मैं उस अल्लाह के वली से एक ऐसा सवाल करूंगा, ऐसा सवाल करूंगा वो जवाब नहीं दे पाएंगे, मैं उस नीयत से जा रहा हूं उनके पास, देखना चाहता हूं कि विलायत कैसी है, ऐसा सवाल करूंगा लाजवाब कर दूंगा, वो जवाब ही नहीं दे पाएंगे। अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्ला वो कहते हैं कि मैंने कहा कि देखो मैं भी अल्लाह के वली से सवाल पूछूंगा, देखता हूं वो क्या जवाब देंगे। इब्ने सका ने क्या कहा, मैं ऐसा सवाल करूंगा उनसे वो जवाब नहीं दे पाएंगे। अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्ला कहते हैं कि मैं उनसे सवाल करूंगा, देखता हूं कि वो क्या जवाब देंगे। हुजूर गौसे पाक से पूछा है दोनों ने, आप क्या करोगे? अल्लाह अकबर, शेख अब्दुल कादिर जिलानी की जवानी की उम्र है, उस वक्त आपने अपने इन दोनों दोस्तों से कहा, अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्ला से कहा और इब्ने सका से कहा, मैं जा रहा हूं उस अल्लाह की वली की जियारत के लिए, जियारत के लिए जा रहा हूं ताकि उनसे बरकतों को हासिल कर। सुभान अल्लाह, जब ये तीनों उस मजलिस में जाकर बैठ गए और अचानक से उस वक्त अल्लाह के वली जो है अपनी नशिस्त पे, अपनी जगह पे हाजिर हो गए और इधर सामने ये तीनों बैठे हैं, उस अल्लाह के वली ने जलाल की निगाह से इब्ने सका की तरफ देखा और कहा कि तेरी खराबी हो, तुझे खराबी हुआ इब्ने सका, और क्या कहते हैं, तू मुझसे ऐसा मसला पूछता है और तू ये दिल में ख्याल करके आया है ना मेरे पास। इब्ने सका ने कुछ कहा नहीं, उस अल्लाह के वली ने जलाल की निगाह डाल के फरमाया, इब्ने सका तेरी खराबी हो कि तू मेरे पास आया था दिल में ये मसला लेकर
ये बात दिल में इरादा लेकर आया था कि तू मुझसे ऐसा सवाल करेगा कि तू मुझे लाजवाब कर देगा। सुन, तू ये मसला लेकर मेरे पास आया है, ये सवाल तू पूछने के लिए मेरे पास आया है, ये इसका जवाब है, इसका ये जवाब है, सुन ले। उसके बाद उस अल्लाह के वली ने फरमाया, क्या कहा? मैं तुझसे कुफ्र की बो सूंघता हूं। फरमाया अल्लाह अकबर, मैं तुझसे कुफ्र की बो सूंघता हूं तुझसे। फिर उसके बाद अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्लाह की तरफ निगाह डाली और निगाह डाल के फरमाया, ये किससे फरमाया? ये पहली बात तो इब्ने सका से कहा और दूसरी बात जो है अबू सईद अब्दुल्ला मोहम्मद बिन हिबतुल्लाह से कहा। क्या कहा? अए अबू सईद, तू मेरे पास आया है ये मसला पूछने के लिए, और ये सुन ले, तेरा सवाल ये है और तेरा ये जवाब भी मैं तुझको अता फरमा देता हूं। सवाल खुद आपने बयान किया और जवाब भी आपने खुद अता फरमा दिया, और जवाब देने के बाद आपने फरमाया कि जो है ना, सुन ले, तू मेरे पास आया है तो सुन ले, ये बात भी सुन ले कि मैं जो है तेरे करीब दुनिया को देखता हूं, और आपने फरमाया कि जो है मैं तुझको दुनिया के अंदर यानी दुनियादारी में इस कदर मुब्तला पाता हूं कि दुनिया तेरे कानों की लौ तक पहुंच जाएगी, कानों की लौ तक पहुंच जाएगी। और तीसरी बात, और उस अल्लाह के वली ने हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की तरफ तवज्जो की, मोहब्बत की निगाह डाली और फरमाया, या अब्दुल कादिर लकद उर्ज़ीत अल्लाह व रसूलहू। फरमाया, ए अब्दुल कादिर, तुमने अपने अदब की वजह से, तुमने मेरे पास आए अदब की वजह से, ये तो बेअदब थे, तुम अदब के साथ मेरे पास आए हो, तुम्हारा इरादा क्या था कि अल्लाह की वली की जियारत करूंगा और उनसे बरकतों को हासिल करूंगा। तो उस अल्लाह के वली ने फरमाया, ए अब्दुल कादिर, तुमने अपने अदब की वजह से अल्लाह उसके रसूल को राजी किया, गोया मैं देख रहा हूं सरजमीन बगदाद पर तुम मेंबर पर चढ़कर अपनी विलायत का ऐलान करोगे और तुम ये ऐलान करोगे कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर, तो आपका जब ऐलान होगा, मैं वो वक्त भी देख रहा हूं, तमाम औलिया की गर्दनों पर आपका कदम मुबारक होगा। तो अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन हिबतुल्ला कहते हैं, उस अल्लाह के वली का फरमान ऐसा यकीनन सच्चा हुआ कि देखते ही देखते हम तीनों ने मदरसतुल निजामिया में फरागत को हासिल किया। हमारा जो दोस्त था इब्ने सका, वो बड़ा बाज़हीन था और बहुत ही जो काबिल था। जब वो फरागत के बाद निकलकर वो कहां गया? कहते वो मुल्क रूम की तरफ गया और मुल्क रूम के बादशाह ने उसको अपने करीब किया और अपना वजीर बनाया और एक मसले में बड़े बड़े ईसाइयों को सामने बिठाया। तो इब्ने सका ने उन सबको, ईसाइयों को लाजवाब कर दिया। तो बादशाह की निगाहों का मरकज बन गया और बादशाह की निगाहों का मरकज बन गया और बादशाह ने इसको चाहना शुरू कर दिया। और रूम का बादशाह नसरानी था। उस वक्त में इब्ने सका ने कहा कि मैं आपकी बेटी से निकाह करना चाहता हूं। तो नसरानी बादशाह ने कहा, अगर तू मेरी बेटी से निकाह करना चाहता है, तू मुसलमान है। ये देखिए, इब्ने सका बहुत बड़ा आलिम दीन और इतना बाज़हीन शख्स, इल्म जाहिर में दर्जे कमाल रखता था, लेकिन सुन लिए, उस अल्लाह के वली ने पहले कह दिया था, मैं तुझसे कुफ्र की बो सूंघता हूं। फरमाया, उस बादशाह की बात को इब्ने सका ने जो है ना उस पर कबूल कर लिया, मजहब इस्लाम को छोड़कर मजहब नसरानियत को कबूल कर लिया, हत्ता के निकाह उस खातून से कर लिया, उस लड़की से। अल्लाह अकबर। इब्ने सका को उस अल्लाह के वली ने दौरे ने तालीम इल्मी में कहा था कि तू बेअदबी किया अल्लाह के वली, मैं तुझसे कुफ्र की बो सूंघता हूं, यानी तू कुफ्र पर बनेगा। और अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद हिबतुल्ला कहते हैं, हमने फरागत के बाद मेरा ये मामला हुआ कि मैं दमिश्क की तरफ गया और उस वक्त के बादशाह ने क्या किया, मुझको अपने करीब किया और औकाफ वजीर यानी हुकूमत की जो वफ की जो प्रॉपर्टीज होती है, औकाफ वफ के जो मामला थे, उसका मुझे जिम्मेदार बना दिया। हत्ता कि ये सल्लाह के वली का फरमान यकीनन सच्चा हुआ कि मैं दुनिया के अंदर इस कदर मुब्तला हो गया कि दुनिया मेरे कानों की लौ तक पहुंच गई। और अबू सईद अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन हिबतुल्ला कहते हैं, गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मकाम तो दुनिया ने देखा, आपने मेंबर पर खड़े रहकर अपनी विलायत का ऐलान फरमाया। तो सुभान अल्लाह, पता क्या चला? हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बताया कि देखो, अल्लाह के वलियों का अदब व एहतराम करो, अल्लाह के वलियों की अदब और ताजीम करो, अल्लाह के वलियों की मोहब्बत और उनकी अदब और ताजीम की वजह से अल्लाह तबारक व तआला बुलंद दर्जे अता फरमाता है। वलियों की बेअदबी, वलियों की गुस्ताखी करने पर खात्मा ईमान पर नहीं होगा। वलियों की शान में अगर बेअदबी करोगे तो कुफ्र पर मरने का इम्कान होगा। अदब
मोहब्बत अपने दिलों में रखे हो गया अल्लाह के वलियों की, अल्लाह तबारक व तआला दर्जा की बुलंदगी अता फरमाए। तो गोया गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अपने चाहने वालों को बताया कि अल्लाह के वलियों की मोहब्बत और उनकी ताजीम और उनका अदब करते जाओ। आइए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, आइए मैं आपके जो है ना तालीमात और इरशादात के ताल्लुक से दो तीन बातें आपके गोशे गुजार करता चलो। आइए हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने अल्फतह रब्बानी में फरमाया कि लोगो अमल में इखलास पैदा करो, कि तुम जो भी अमल करो उसमें रिया ना हो, दिखावा ना हो, किसी और को बताने के लिए ना हो। फरमाया कि जब तुम अमल करो तो इखलास के साथ अमल करो, अल्लाह के लिए अमल करो, तुम अल्लाह के लिए अमल करो खालिसतन, उस अमल में बस अल्लाह की रजा मकसूद हो जाए, रिया दिखावा ना हो। यह हुज़ूर गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया। और दूसरा हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने दूसरा फरमाया, इल्म और अमल, यानी इंसान जो है इल्म के साथ साथ अमल को भी अख्तियार कर ले, इल्म के साथ साथ अमल को अख्तियार कर ले। तो जहां इल्म हो वहीं पर जो है अमल भी जो है ना अख्तियार करता चला जाए। तो मौजूद नाज़रीन सामईन मोहतरम, के हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने दूसरी बात यह फरमाई कि इल्म से साथ साथ अमल भी अख्तियार कर लो। फरमाया आज फरमाया इल्म बराए अमल जो है वो ना ये जरूरी है, लेकिन आज के दौर में जो इल्म बराए माश हो चुका है। गौसे पाक ने फरमाया कि लोगों इल्म हासिल करो साथ अमल भी करना शुरू कर दो। फरमाया तो जितना बड़ा आलिम हो वो उतना बड़ा आबिद भी हो और खुदा से डरने वाला भी हो। फरमाया तो इल्म के साथ साथ अमल भी इख्तियार करने के लिए फरमाया। और फरमाया कि बातिनी जो मर्ज होते हैं, कि दिल के अंदर रिया, निफाक, कीना, बग्स, हसद, ये जो इंसान अपने दिलों में रख लेता है ये बातिनी मर्ज होते हैं। कीना भी किसी को नजर नहीं आता, हसद भी किसी को नजर नहीं आता, निफाक भी किसी को नजर नहीं आता, वक्त भी किसी को नजर नहीं आता। फरमाया कि बंदो दिल के अंदर, कल्ब के अंदर जो है ये तुम्हारे जो है ना ये आमाल अगर होंगे, दिल के अंदर निफाक पैदा होगा, कीना होगा, बग़्ज़ होगा, हसद होगा, तो ये क्या होगा, बड़े से बड़ा अमल जाया हो जाएगा। फरमाया बड़े से बड़ा अमल जाया हो जाएगा। फरमाया तो रूहानी जो तरक्की होती है, रूहानी जो दर्जे होते हैं, रूहानी जो कमालात होते हैं, बंदा उस तक नहीं पहुंच सकता। फरमाया तो रूहानी जो मरातिब, रूहानी जो दर्जों की बुलंदगी होती है, कि बंदा उस पर फायज नहीं हो सकता जब तक अपने दिल से बस को, तकबर को, हसद को, कीना को, बस को ना निकाल लेगा। फरमाया और फरमाया कि लोगों जब ये कल्ब के अंदर जो है तुम्हारे दिल के अंदर कुफ्र होगा, निफाक होगा, बस होगा, हसद होगा, तो ये जो बाकी अमराज होंगे, वो बाकी जो अमराज होंगे होगा क्या, वो बातिनी मर्ज जो है कभी इंसान के जिस्म से जाहिर पर भी उसका असर पड़ जाता है। तो बातिनी अमराज का उसके इंसान के जाहिर पर भी अमल हो जाता है, ये जो है बातिनी खबासत होती है। तो रूहानी दर्जात, रूहानी कमालात के जो है ना दर्जात की जो बुलंदगी होती है, इसके अंदर भी रुकावट का सबब बन जाती है। तो बताया कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने बस ये दिल के जो बातिनी अमराज है उसकी सफाई कैसे हो, उसके सफाई कैसे हो। फरमाया अल्लाह वालों की सोहबत को इख्तियार कर ले। अल्लाह वालों की जो सोहबत होती है, अगर अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार कर लेंगे तो ये बातिनी जो मर्ज है जो दिल के अंदर पैदा होने वाले निफाक, हसद, तकब्बुर, कीना, बख्स, ये जो है ना अल्लाह वालों की सोहबत को इख्तियार करने से ये कल्ब की बातिनी अमराज उसके निकल जाते हैं। फरमाया तो सोहबत औलिया अख्तियार करो, ये दिल की जो है ना बातिनी मर्ज से तुमको जो है शिफा मिल जाएगी। ये इखलास के दवाखाने, ये अल्लाह वालों के दवाखाने हैं, ये इनके पास जब हाजिर हो जाएंगे तो इनकी सोहबत का यह असर होगा, तुम्हारे बातिनी अमराज का जो है खात्मा होगा, दिल से जो है दिफाक, तकब्बुर, हसद निकलता जाएगा। इसी तरह आप फरमाते हैं, ये आपकी जो है तालीमात और इरशादात को अगर देखे जाए कि हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने यह भी तालीम अता फरमाई कि अपने अकीदतमंदों को, अपने मुरीदीन को, अपने चाहने वालों को फरमाया कि देखो हमेशा फजल इलाही के तालिब रहो, अल्लाह के फजल के तालिब रहो, अल्लाह के फजल के तालिब रहो। फरमाया कि इंसान को जो है नफ्से शैतान हमेशा इंसान को गुमराह करता रहता है, हमेशा गुमराह करता है। ये ना समझे कि आम आदमी हो तो आम आदमी को शैतान गुमराह करेगा, नहीं, आम आदमी भी होगा उसको भी गुमराह करेगा, उसको भी हिदायत के रास्ते से हटाने की कोशिश करेगा, आलिम को भी हटाने की कोशिश करेगा। कि जैसे बंदे दर्जात की बुलंदगी जो उसको हासिल होती है कि इल्म हासिल करता है, तो इल्म के साथ साथ भी नफ्स शैतान उसके साथ लगा हुआ होता है। शैतान ये चाहता है, ये आरिफ दर्जा सुलूक को अगर वो तय करता है, शैतान ये चाहता है कि उसको दर्जा सुलूक से हटा दे, आलिम को क्या चाहता है कि उसको भी इल्म से हटा दे,
उसको भी तकवे से हटा दे, तो गोया शैतान हमेशा यही चाहता है कि बंदों को हिदायत के रास्ते से हटा दे। तो अब जो है हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने क्या तालीम अता फरमाई कि बंदो हमेशा फजल इलाही के तालिब रहो, अल्लाह की फजल के तालिब रहो। आप इस सीरत में ये बात लिखी हुई कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला एक मरतबा इबादत में मसरूफ थे और आप इबादत में मसरूफ थे, एक आसमान पर बादल एक साया आया और उसमें आपसे आवाज आई कि ए अब्दुल कादिर, हमने तुम्हारी इबादत को कबूल किया, आज से तुम्हें इबादत की जरूरत नहीं है, आज से तुम्हें इबादत करने की जरूरत नहीं है फरमाया। तो हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाए कि नमाज की शरीयत की जरूरत क्यों रही है? आप समझ गए ये अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है, एक ऐसा जो है मामला अबर का एक ऐसा टुकड़ा जो नूर ही नूर नजर आ रहा था, वहां से आवाज आई अब्दुल कादिर हमने तुम्हारी इबादत तो कबूल कर लिया, बस आज से इबादत की जरूरत नहीं। तो आप समझ गए शरीयत किससे छूटी है, किसी से नहीं छूटी, नमाज किससे छूटी है, किसी से नहीं छूटी। आपने फौरन उस वक्त में जो है ये कलमा पढ़ा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। आपने जब लाहौल पढ़ा तो हकीकत सामने आ गई, तिलिस्म टूट गया, तिलिस्म टूट गया, शैतान अपनी असली हालत में आ गया और आपको आके फरमाया ए अब्दुल कादिर, तुमको तुम्हारे इल्म ने बचा लिया, तुमको तुम्हारे इल्म ने बचा लिया। तो सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला फरमाया तो यहां भी मुझको गुमराह करना चाहता है, सुन ले मुझको मेरे इल्म ने नहीं बल्कि मुझे अल्लाह के फजल ने मुझे बचा लिया, अल्लाह का फजल ने मुझे बचा लिया, फजल इलाही से मैं बच गया। तो मौजूद नाज़रीन समाइने मुहतरम हुज़ूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने बताया, अपने अकीदत बंदों को बताया, अपने इरादत बंदों को बताया, अपने मुरीदीन को बताया कि देखो हमेशा फजल इलाही के तालिब बनकर रहो। लोगो ये दुनिया में तुम माल व दौलत की वजह से, इल्म व अमल की वजह से तुम्हारे अंदर जो है गुरूर और तकब्बुर पैदा हो सकता है, सुनो, लेकिन इन तमाम इल्म और अमल और माल व दौलत जब तुमको मिल जाए तो तुम ये कहो कि मुझे अल्लाह का फजल से मुझको अता फरमाया गया है। जब अल्लाह के फजल के तुम तालिब बन जाओगे तो ये शैतान का हर बाप तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो वो आपने फरमाया फजल इलाही के तालिब बनकर रहो। आइए हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की जो आपकी जो तकवा व तहारत और आपकी जो मेहनत और रियाजत और आपका जो असर आपकी मजलिस के ताल्लुक से खुद इमाम इब्न हजर सलानी फरमाते हैं कि गौसे पाक की ये करामत थी कि आप जब खिताब फरमाते थे तो 70,000 का मजमुआ होता, तो सामने की सब में बैठा हुआ जो शख्स जो आवाज को सुनता था और आखिरी सब में जो शख्स बैठा होता उसी तरह उस आवाज को सुनता था। यानी उस जमाना कोई माइक नहीं था, कोई लाउड स्पीकर नहीं था, एक ये करामत आपकी थी कि सामने वाला वसा सुनता और पीछे वाला आखिर सब वाला भी वसाई आवाज को सुना। तो हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला के एक मरतबा फर्जन आपके जो है फरमाया कि बाबा जान एक मरतबा मुझे भी वाज़ो नसीहत करने का मौका था फरमाई। तो आपके बेटे बहुत बड़े आलिम दीन थे, उन्होंने खिताब किया और खिताब ऐसा फसीह व बलीग खिताब था, ऐसा इल्मी खिताब था और इतनी बड़ी आपने जामे अंदाज में तकरीर फरमाई। जब खिताब खत्म हुआ तो हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह के बेटे बैठ गए और हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला तशरीफ लाए और आपने जो है सीधे सादे अंदाज में खिताब का आगाज किया और एक जुमला सीधे साधे अंदाज में आपने फरमाया यहिया की मां ने चीके पर अंडे रखा, बिल्ली आई उसे गिरा दी। फरमाया यहिया की मां ने चीके पे अंडे रखा और बिल्ली आई और गिरा दी। फरमाया ये जुमला जब आपने फरमाया मजलिस पर ऐसा मामला तारी हुआ, कई लोग उठ गए उस मजलिस से, अपने जिस्म के कपड़ों को फाड़ लिए, कोई उठे मजलिस से निकल के जंगलों बियाबानों की तरफ निकल गए, कोई उठे तो मामला ये रहा कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला उनके कदमों पे गिर गए, कोई किसी का ये असर हुआ मजलिस के अंदर कि किसी की जिस्मों से रूहें परवाज़ हो गई। बस एक कलिमे का ये असर, क्या कलिमा था, यहिया की मां ने छीके पे अंडे रखी, बिल्ली आई और गिरा दी। इसका असर यह हुआ कि कई लोगों की रूहें परवाज़ हो गई, कोई लोग उठकर कपड़ों को फाड़ लिया, कोई निकल के जंगलों की तरफ चले गए। ये जो मामला देखा हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी के फर्जन ने अपने बाबा जान से अर्ज किया, बाबा जान मैंने ऐसा फसीह व बलीग खिताब किया, ऐसा जो है ना फसाहत और बलागत भरा कलाम किया और उनसे ऐसे इल्मी गुफ्तगु की मगर उन पर कोई असर ना हुआ मजलिस पर। तो आपके एक सीधे साधे जुमले की वजह से इतना बड़ा ये मामला बात समझ नहीं आई। तो हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आदम दस्तगीर ने फरमाया बेटे तुमने जबान पर मेहनत की, फरमाया जबान पर मेहनत की तो जबानों का असर जबानों तक महदूद रहता है फरमाया, और हमने दिलों पर मेहनत की है तो दिलों का असर दिलों पर जारी व सारी होता है।
सुभान अल्लाह। तो हुजूर सैयदना शेख अब्दुल खादिर जिलानी के इस कलीमे की वजाहत जो उलमाए कराम ने फरमाई है वो ये वजाहत फरमाई है कि जो आपने फरमाया यहिया की माँ ने छीके पर अंडे रखे, बिल्ली आई और गिरा दी, उसका ये कलीमे का ये जो है ना माना बयान किया कि इंसान जो है तदबीर के जरिए से अपने माल की हिफाजत करता और ये समझता है कि मेरा माल महफूज हो गया, तदबीर अख्तियार कर ली, मेरा माल महफूज हो गया। लेकिन फरमाते हैं कि इंसान को तदबीर पर भरोसा करना नहीं चाहिए, तदबीर को इख्तियार जरूर करना चाहिए मगर उस तदबीर के साथ भरोसा तवक्कुल अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर करनी चाहिए, भरोसा तवक्कुल जो है अल्लाह की जात पर करनी चाहिए। तो हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला ने यही बताया कि लोगों ये जो है ना मेहनत दिलों पर करो और फरमाया कि जो है तवक्कुल भरोसा अल्लाह रब्बुल आलमीन पर रखो, तदबीर को इख्तियार करो मगर भरोसा तदबीर पर ना करो बल्कि भरोसा जो है ना अल्लाह पर करो, तकदीर में जो है वो होने वाला है। तो मौजूदा नाज़रीन सामईन मोहतरम हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की ये तालीमात ये इरशादात बहुत सारी बातें हैं लेकिन वक्त का ये तकाजा है कि इन तमाम बातों को अब नहीं बयान किया जा सकता। ये मैंने बातें आपके सामने रखी, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुज़ूर दस बदुआ हूँ, परवरदिगार आलम हम सबको हुज़ूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला की तालीमात और आपके इरशादात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। वमा अलैना इल्लल बलाग़ वा आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।